आज यहाँ पे कितने रोज से आप बंद हो? हमें ये 4-5 दिन हो गए आज इधर। अच्छा, फ्राइडे से तो उधर शुक्रवार को गाड़ी इन्होंने 1 घंटा का रोक चलाया था, बाद में फिर बंद कर दिया। बोले कि मौसम ख़राब है। इतना मौसम ख़राब नहीं था, अगर गाड़ी छोड़ तो गाड़ी निकल जाता, तो बेवजह से इन्होंने रोक रखा है इधर हमें। जो हमारे पास गाड़ी आई है वो चली गई, हम यही पे हाँ, पर में सेव लोड है। तो व्यापारी का फ़ोन आ रहा है, बोले क्या जानबूझ के लीड कर रहे हो, इधर से हमें छोड़ेंगे निकलेंगे आगे, इतना भाड़ा लेना है, जाके सेब ख़राब हो गया, व्यापारी भाड़ा कहाँ से देगा। तो इधर सर्दी भी ज़्यादा हो रहा है, जो राशन हमारे पास वो ख़त्म हो रहा है। अभी हमें बहुत दिक्कत बहुत आ रही है, अभी सर्दी और बढ़ रहा है इधर से। हम तो उनको जब पूछने जाते हैं कब छोड़ोगे, कुछ बताते नहीं हैं। आज का टाइम दिया था, अभी 2 बजे छोड़ेंगे, तो अभी 2 के 3 बज रहे हैं, अभी कोई मसला नहीं हो रहा है। अभी देखो आपका खैर मकदम है, क्या कहना चाहते हैं? हम यहाँ से 4 दिन से यहाँ पे बंद है। जो हमारे बाद गाड़ी आई है वो तो दिल्ली पहुँच गई है। हमें व्यापारी लोग फ़ोन कर रहे हैं, वो परेशान करते जा रहे हैं कि हम किराया बंद करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे, लेकिन ये हम पे कोई ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। ये लोकल रोड से आते हैं, उनको छोड़ देते हैं, जो मेन रोड से आते हैं उनको बंद कर देते हैं। ये कोई इंसानियत नहीं है, इसको नाइंसानियत कहते हैं। बस यही कहना चाहते हैं इनको कि हमें प्लीज़, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जो भी इनका अफसर है उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें यहाँ से छोड़ दिया जाए। और हमें भी बहुत परेशानी आ रही है यहाँ पे, ना पानी का इंतज़ाम है, ना खाने पीने का इंतज़ाम है। यहाँ पे बहुत परेशानी आ रही है 4 दिनों से। बस इतना ही।